आज मैं अपनी, अरे भाई साहब हड्डियाँ टूट गई यार। और इतने दिनों से मैं छोटी मोटी चोरियां करके थक चुका हूँ और अब कोई बड़ा हाथ मारेंगे। और मुझे सूत्रों के हिसाब से पता चला है कि इस शहर से दूसरे शहर में गोल्ड ट्रांसपोर्ट किया जा रहा है और मुझे किसी तरह ट्रेन को रोकना पड़ेगा, लेकिन वो ट्रेन सुना है रुकती नहीं है। और इसलिए मैं ट्रैक पे आ जाता हूँ और यहाँ पर ढेर सारी थार को लगा देता हूँ और शायद रेड कलर से अपनी ट्रेन रुक जाए। और भाई वो आ रही है ट्रेन। अरे बाप रे, ओ भाई साहब ये तो रुक ही नहीं रही है भाई। लेकिन अभी इस ट्रेन को रोकने का मेरे पास एक और आइडिया है, लेकिन तुम लोग अभी तक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो, मैं जानता हूँ, तो कर दो यार। इतनी छोटी सी चीज करने में क्यों भाव खाते हो। और एक बार फिर से मैं उसी तरह पुलिस की गाड़ियों को लगा देता हूँ और भाई ट्रेन भी आ गई है। और भाई ये ट्रेन तो रुकने का नाम ही नहीं लेती है, करोड़ों का नुकसान हो गया वो अलग यार। और आज के बाद अब चोरियां बंद।